Today we will discuss about the structures of different type of chlorophylls. Okay, there is chlorophyll A, chlorophyll B, chlorophyll C, chlorophyll D and bacterial chlorophyll. ये क्लोरोफिल का डिटेल्ड स्ट्रक्चर, हर एक टाइप का क्लोरोफिल का डिटेल्ड स्ट्रक्चर जानना नॉट टू मच इम्पोर्टेंट फॉर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू, बट हम लोगों को ऐसा कुछ चीज, अगर ये सब चीज हम लोगों को पता है तो क्या होगा, हमारा जो लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस वो बहुत बढ़ जाएगा. तो कुछ कुछ चीज हम लोगों को पढ़ना पड़ेगा, सीखना भी पड़ेगा, याद भी करना पड़ेगा, जो शायद एग्जाम पे आने का चांसेस बहुत कम है, लेकिन वो सब जानने के बाद क्या होगा, हमारा लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा. ऐसा एक चीज है ये स्ट्रक्चर्स ऑफ क्लोरोफिल्स, डिफरेंट टाइप ऑफ क्लोरोफिल्स. तो देयर आर सम डिफरेंसेस बिटवीन ईच टाइप ऑफ क्लोरोफिल्स, ओके, बट दे ऑल शेयर वन कॉमन स्ट्रक्चर, वी विल डिस्कस इट. ये तुम देख सकते हो कि दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ क्लोरोफिल ए एंड दिस इज C7 पोजिशन वेयर देयर इज वन मिथाइल ग्रुप, ओके. And you all know the chemical formula of chlorophyll A. What is the chemical formula of chlorophyll A? It is C55H72O5N4Mg. Okay? This is the chemical formula of chlorophyll A. And in case of chlorophyll A, हम लोग क्या देखें कि इसका जो C7 position है, उस C7 position में जो साइड चेन है दैट इज वन मिथाइल ग्रुप, ओके. इनके सब क्लोरोफिल भी एवरीथिंग विल रिमेन एज इट इज, एक्सेप्ट ये जो C7 पोजीशन है इधर इस मिथाइल को सब्स्टिट्यूट करेगा एक एल्डिहाइड ग्रुप, ओके. सो इनके सब क्लोरोफिल बी व्हाट विल हैपन हियर इन दिस C7 पोजीशन, देयर विल बी वन aldehyde group, CHO group. So if we want to convert this picture into chlorophyll B, then we have to erase this and here we have to write one aldehyde group, okay. So now what will be the chemical formula of chlorophyll B? You can write, first I am writing the chemical formula of chlorophyll A, okay. Then we will derive the chemical formula of chlorophyll B. It is C55, we are writing chemical formula of chlorophyll A. H72O5N4Mg. It was chlorophyll A. So what? इसके साथ क्या किया गया? यहाँ से जो delete किया गया, क्या delete किया गया? ना एक methyl group delete किया गया and उसके जगह एक aldehyde group add किया गया, okay? एक aldehyde group add किया गया. So what will be the final result? देखो ये कार्बन C55 क्लोरोफिल ए में था, क्लोरोफिल बी में क्या है, एक कार्बन रिमूव किया गया है, उसके जगह और एक कार्बन ऐड भी किया गया है. सो द नंबर ऑफ कार्बन्स विल नॉट बी चेंज्ड हियर, इट विल रिमेन एज इट इज C55. इन केस ऑफ हाइड्रोजन, 3 हाइड्रोजन रिमूव किया गया है, उसके जगह एक हाइड्रोजन ऐड किया गया है, मतलब फाइनली 2 हाइड्रोजन हम लोगों को कम मिलेगा देन क्लोरोफिल ए. सो इट विल बी H70 as it was H72. और ऑक्सीजन का केस क्या हुआ, एक नया ऑक्सीजन एड किया गया, सो देयर वॉज O5, इट विल बी O6 एंड N4Mg का कोई चेंज नहीं है, सो N4Mg. दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ क्लोरोफिल बी. नाउ लेट अस सी अबाउट क्लोरोफिल सी, ओके. सो वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट क्लोरोफिल सी. दिस इज क्लोरोफिल सी and this is the structure of chlorophyll A, okay. So we will basically see what is the difference between the structure of chlorophyll A and C, and we will derive the chemical formula as also. ye chlorophyll A mein kya hai, dono part hai, ek hai ye head part and there is one phytal chain part. ye chlorophyll C, this is one unusual type. Here what happens, this head part remains as it is but the tail part is absent. तो in case of chlorophyll C क्या होगा, ये chlorophyll A जैसा है ऐसा ही होगा, इसका जो head part, ये head part will remain as it is but जो tail part था वो tail part नहीं रहेगा, ये जो phytal tail है इधर, ये tail will be absent there. So what will be the final structure of chlorophyll C? Now we have to remove the
tail part. Okay, so remove this tail part, phytol chain. Remember the formula of phytol chain. This will be the structure of chlorophyll C. So right now it is the structure of chlorophyll C. Okay, and we have got it by removing the tail part from one chlorophyll A structure. Okay, what will be its molecular formula? In the same way, first we are writing the molecular formula of chlorophyll A, C55H72O5N4Mg. Okay, यहां से क्या किया गया, वो जो phytal chain था वो phytal chain को रिमूव किया गया. Okay, so the phytal chain, how the phytal chain was, it was attached in this way. In this way, and इसका जो ये जो chain, phytol chain, hydrocarbon chain, इस chain का chemical formula था C20H39, okay? Only of this hydrocarbon chain. Actually, जो phytol chain होता है, वो phytol chain का chemical formula इस तरीके का होता है, C20H40O होता है, okay? एक O और एक H, एक OH group रहता है इधर, जो OH group, इस carbon के साथ जो OH group था, उसके साथ react करके, एक H2O रिमूव करके ये ऑक्सीजन जो बॉन्ड है इधर, ये जो बॉन्ड है, ये बॉन्ड बने हैं. ठीक है, सो हम लोग यहां से इस पूरा पार्ट को रिमूव कर देंगे. एंड यू नो द फाइनल स्ट्रक्चर विल बी लाइक दिस. ओके, सो लेट अस डिराइव इट. यहां से अगर ये फाइटल चेन को रिमूव किया जाए तो क्या होता है देखते हैं हम लोग. फ्रॉम हियर व्हाट वी हैव डन, यहां से हम लोग जो टेल पार्ट था, ये जो फाइटल टेल पार्ट, इसको रिमूव कर दिया गया है. ओके, ये C20H39 अगर इसको रिमूव किया जाएगा तो व्हाट विल बी द फाइनल रिजल्ट, इट विल बी C50H33. ओके, O5N4Mg. रिमेंबर, इन केस ऑफ व्हेन द फाइनल रिजल्ट एंड वी आर राइटिंग द फाइनल स्ट्रक्चर, देन वी आर एडिंग वन हाइड्रोजन हियर, सो इट विल बी H34, but this is not the original structure. In this head part, in this four number ring, ये four number ring में और तीन number ring में दोनों dehydrogenation होगा, so दोनों double bond formation होगा, दोनों double bond formation के वजह से four hydrogen will be removed, so the final formula will be C50H30O5N4Mg. Okay, this is the final formula of chlorophyll C. So what is the basic difference from chlorophyll A? Chlorophyll A जैसा था, A भी ऐसा ही है. इसका head part लगभग same है, except दोनों जगह ये जो ring number 4 है और ring number 3, इस दोनों जगह में दोनों double bond formation होगा, dehydrogenation होगा, okay? और ये जो phytal chain है, it will be totally removed. So this will be the structure of chlorophyll C. The most important thing about chlorophyll C, which you must remember, कि ये कहाँ मिलता है हमको? Chlorophyll C normally higher plants में नहीं मिलता है. Higher plants में तुमको chlorophyll C नहीं मिलेगा. It is generally found in brown algae. Okay, this is found in brown algae. Okay, now let us discuss about chlorophyll D. Chlorophyll D, the most important point which you have to remember about chlorophyll D, ki where it is found, ye kahan milta hai. Chlorophyll D generally found in red algae. Okay, this is the most important point which you have to remember, ki this is found in red algae. Okay, to red algae mein ye chlorophyll D milta hai. Chlorophyll D ka jo structure hai, this is the structure of chlorophyll A, you know, this is the structure of chlorophyll A. Chlorophyll D का स्ट्रक्चर में क्या होगा, ये जो साइड चेन है, दिस साइड चेन, जब हम क्लोरोफिल B तैयार किए थे तब इस साइड चेन से काम किया था, लेकिन हम जब क्लोरोफिल D बनाएंगे तब इस साइड चेन में काम करेंगे. ओके, दिस साइड चेन विल बी रिप्लेस्ड बाय वन एल्डिहाइड ग्रुप. ओके, सो व्हाट विल बी द केमिकल फॉर्मूला ऑफ क्लोरोफिल D? क्लोरोफिल डी का जो केमिकल फॉर्मूला होगा वो ये होगा. ये देखो, क्लोरोफिल ए जैसे था H72O5N4Mg, वहां से ये जो साइड चेन, इस विनाइल ग्रुप को हम लोग रिमूव करेंगे. ये एक्चुअली एक विनाइल ग्रुप है, इसको रिमूव करने वाला है हम लोग.
ये विनाइल ग्रुप है और उसकी जगह क्या ऐड करने वाला है हम लोग एल्डिहाइड ग्रुप ऐड करेंगे। सो व्हाट विल बी द फाइनल स्ट्रक्चर? देखो दो ठो कार्बन रिमूव हो रहा है, उसकी जगह एक कार्बन आ रहा है, मतलब कार्बन का नंबर एक कम हो जाएगा। C54 872 1 2 3 हाइड्रोजन रिमूव हो रहा है और उसकी जगह एक हाइड्रोजन आ रहा है, मतलब हाइड्रोजन का नंबर भी दो कम होगा। और ऑक्सीजन देखो एक नया ऑक्सीजन ऐड हो रहा है, मतलब ऑक्सीजन 5 था इधर 6 होगा, N4Mg। दिस विल बी द फाइनल स्ट्रक्चर ऑफ क्लोरोफिल डी। अनदर वन वेरी इंटरेस्टिंग पॉइंट यू हैव टू रिमेंबर अबाउट क्लोरोफिल डी, ये जो क्लोरोफिल डी का जो एब्जॉर्प्शन पीक है ना, जो एब्जॉर्प्शन वेवलेंथ है, दैट इज 710 नैनोमीटर। ओके, इसका जो एब्जॉर्प्शन पीक है इट इज 710 नैनोमीटर। यू ऑल नो दैट द विजिबल स्पेक्ट्रा, रेंज ऑफ विजिबल स्पेक्ट्रा, विजिबल लाइट, दैट इज अप टू 700 नैनोमीटर। सो दिस इज जस्ट आउटसाइड द विजिबल स्पेक्ट्रा। तो ये क्लोरोफिल डी जनरली रहता है रेड एल्गी, तुम सब लोगों को पता है कि रेड एल्गी कहाँ रहते हैं? रेड एल्गी वो जो डीप जो जगह है सी के अंदर, समंदर के अंदर जो डीप जगह है, उन सब जगह में रेड एल्गी रहता है। उन सब जगह रेड एल्गी उन सब जगह में भी रहता है जहां लाइट का अमाउंट बहुत कम, तो उन सब जगह ये विजिबल लाइट रीच नहीं कर सकते। तो उधर अगर थोड़ा कुछ बहुत ये जो 710 नैनोमीटर फार रेड लाइट है, ये फार रेड लाइट भी अगर उधर होगा थोड़ा, तो उसको भी इस्तेमाल करके ये फोटोसिंथेसिस कर सकता है क्लोरोफिल डी। सो ये क्लोरोफिल डी का अनदर वन इंपॉर्टेंट फीचर, इट यूजेस फार रेड लाइट फॉर देयर फोटोसिंथेसिस पर्पस। और ये एक ऑर्गेनिज्म को हेल्प करते हैं जहां लाइट्स नहीं है वहां एडेप्टेशन के लिए। दिस इज अनदर वन फीचर ऑफ क्लोरोफिल डी। इस बार हम लोग डिस्कस करेंगे बैक्टीरिया क्लोरोफिल के बारे में। ओके, ये बैक्टीरिया क्लोरोफिल कुछ फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया है जैसे साइनोबैक्टीरिया, उनमें प्रेजेंट होता है। इसका बहुत सारे टाइप्स होता है, जैसा बैक्टीरिया क्लोरोफिल इसको इस तरह लिखा जाते हैं ए बी सी सी एस डी ई एफ, दीज आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ बैक्टीरिया क्लोरोफिल। ओके, वन एंड दोज आर वेरी कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर, वी डिड नॉट नो अबाउट द स्ट्रक्चर्स ऑफ डिफरेंट टाइप ऑफ बैक्टीरिया क्लोरोफिल। जस्ट यू मे रिकॉल दिस बैक्टीरिया क्लोरोफिल ए, इसका जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है दिस इज C55H74O6N4Mg। ओके, और ये बैक्टीरिया क्लोरोफिल जो है ये बैक्टीरिया में प्रेजेंट है और बैक्टीरिया में फोटोसिंथेसिस होने के लिए हेल्प करता है। तो जनरली यू नो दैट फ्रॉम बैक्टीरियल फोटोसिंथेसिस ऑक्सीजन इज नॉट एवॉल्व, सो बैक्टीरिया क्लोरोफिल इज सच टाइप ऑफ क्लोरोफिल व्हिच एब्जॉर्ब्स लाइट बट जनरली इट डू नॉट प्रोड्यूस ऑक्सीजन लाइक ऑल अदर क्लोरोफिल्स। इन फोटोसिंथेसिस ओनली क्लोरोफिल ए इज मेन पिगमेंट। क्लोरोफिल ए छोड़ के जितना सारे है, क्लोरोफिल बी, कैरोटीनॉइड्स, जैंथोफिल्स, ऑल आर एक्सेसरी पिगमेंट्स। सो हियर वी आर डिस्कसिंग अबाउट कैरोटीनॉइड, so it will be one accessory pigments. Okay, accessory pigments, what is the role of accessory pigments, we will discuss it in another video, aur ek video mein hum log discuss karenge ki accessory pigments ka kya role hota hai. ye light absorb bhi karte hai, uske sath sath chlorophyll ka protection ke liye bhi help karte hai ye, theek hai, wo hum dusre ek video mein discuss karenge. abhi ye carotenoid ke bare mein padhenge hum log. ye jo कैलिनॉइड, इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला C40H56, यू कैन सी इट, बेसिकली इट इज वन हाइड्रोकार्बन। ओके, एंड द जनरल स्ट्रक्चर ऑफ कैलिनॉइड्स, ये सेवरल टाइप ऑफ स्ट्रक्चर्स आप लोग देख सकते हैं कैलिनॉइड्स का, लेकिन जो जनरल स्ट्रक्चर है वो हम लोग इधर ड्रॉ करेंगे। याद रखिए कि कैलिनॉइड के स्ट्रक्चर याद रखना नीट एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए तो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन हम आप लोगों को ये पहले भी बोल चुके हैं, फिर भी एक बार रिपीट करते हैं कि कुछ चीज हम लोगों को जानना पड़ेगा, पढ़ना भी पड़ेगा, याद भी रखना पड़ेगा। वो चीज एग्जाम में आने का चांसेस बहुत ही कम है, लेकिन अगर उन सब चीज हम लोगों को पता है तो हमारा लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। तो लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए उसके साथ साथ वो जो टॉपिक पढ़ रहे हैं हम,
उस टॉपिक में इंटरेस्ट जगाने के लिए हम लोगों को कुछ चीज एक्स्ट्रा जानना होगा, जो हमारा कॉन्फिडेंस लेवल उसके साथ साथ इंटरेस्ट लेवल भी बढ़ा देगा। जैसे देखो मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर ऑफ कैरोटीनॉइड्स, ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी हम ड्रॉ करते हैं। दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग एंड सिंपल वन। टू बेंजीन रिंग, फर्स्ट यू विल ड्रॉ, ओके, सपोज दिस इज वन बेंजीन रिंग, बेंजीन टाइप ऑफ रिंग, देन we will draw 19 lines like this, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19, okay, and at the end of this 19 number line we will draw another one benzene type of ring, okay, so make it benzene, here give one double bond alternatively, and here दिस इज ओके। नाउ हम लोग कुछ डबल बॉन्ड्स देंगे, ये जो हाइड्रोकार्बन चेन है इधर, इधर एक ऑल्टरनेटिव डबल बॉन्डिंग होगा, ओके, सो हियर इज द डबल बॉन्ड, सो हियर विल नॉट बी, देयर विल बी वन डबल बॉन्ड, ऑल्टरनेटिव वे इस तरह डबल बॉन्ड करो, ये डबल बॉन्ड हो गया। अभी हम लोगों को कुछ साइड चेन्स जुड़ना है इधर, पहले देखते हैं, इधर एक साइड चेन्स होगा और यहां यहां एक साइड चेन्स होगा, दीज आर मिथाइल ग्रुप एक्चुअली, एंड इस यहां भी सेम टाइप, यहां एक साइड चेन होगा, इधर एक होगा, इधर एक होगा, ओके, और फोर साइड चेन्स भी हम लोगों को जुड़ना है। यहां से काउंट करो, 1 2 3, यहां एक मिथाइल ग्रुप होगा, ओके, फिर काउंट करो इधर से सिमिलर वे, 1 2 3, यहां एक मिथाइल ग्रुप होगा, देन काउंट अगेन 1 2 3 4, इस फोर नंबर में एक मिथाइल ग्रुप होगा, अगेन हेयर 1 2 3 4, यहां एक मिथाइल ग्रुप होगा। सो दिस इज वन जनरल स्ट्रक्चर ऑफ कैरोटीनॉइड, ओके, सो यू कैन राइट डाउन हेयर जनरल स्ट्रक्चर ऑफ कैरोटीनॉइड। यू ऑल नो कैरोटीनॉइड इज एक्चुअली वन टाइप ऑफ पिगमेंट। व्हाट पिगमेंट मींस, पिगमेंट्स आर सब्सटेंसेस दैट हैज एबिलिटी टू अब्सॉर्ब स्पेसिफिक वेवलेंथ्स, ओके, सो दिस इज वन पिगमेंट एंड वी हैव ऑल्सो कॉल्ड दैट दिस इज वन एक्सेसरी पिगमेंट, एंड इट विल हैव अ कलर ऑब्वियसली, एंड द कलर ऑफ द कैरोटीनॉइड अब सब लोगों को पता है, ये होगा येलो टू येलो ऑरेंज, ओके, दिस इज रिटन इन आवर एनसीईआरटी, इट कैन बी इवन रेडिश टाइप ऑल्सो, ओके, सो इट इज येलो और येलो ऑरेंज इन कलर, व्हाट इट इंडिकेट्स, अगर कुछ सब्सटेंस का, जैसे देखो ये पेन, इस पेन का ये नीप का कलर रेड है, इसका मतलब होता है ये जो विजिबल लाइट स्पेक्ट्रा है ये सारे लाइट्स को एब्जॉर्ब करते हैं, लेकिन जो रेड कलर लाइट है उसको रिफ्लेक्ट करते हैं, ओके, सो इसका कलर येलो है, इसका मतलब ये कैरोटीनॉइड येलो कलर एब्जॉर्ब नहीं करते हैं, येलो कलर को रिफ्लेक्ट करते हैं। कुछ सब्सटेंस, कोई भी सब्सटेंस जो कलर को रिफ्लेक्ट करेगा, जनरली उसका कलर वही होता है, जैसा हमारा लिप का कलर ग्रीन है, इसका मतलब क्या कि वो ग्रीन कलर एब्जॉर्ब नहीं करते हैं, ग्रीन कलर को रिफ्लेक्ट कर देता है। तो ये येलो और येलो ऑरेंज इन कलर, ये कैरोटीनॉइड पिगमेंट क्लोरोफिल की तरह नहीं है, ये एक्सेसरी पिगमेंट्स है। क्लोरोफिल इज सीन ओनली इन प्लांट बॉडीज एंड इन सम एल्गीज, बट दिस कैरोटीनॉइड कैन बी सीन इन बोथ प्लांट्स एंड एनिमल्स, एंड अनदर वन एक्सेसरी पिगमेंट्स इन दिस ग्रुप इज जैंथोफिल, दैट इज ऑल्सो सीन इन प्लांट्स एंड एनिमल्स, ओके, बायोलॉजी में प्लांट्स में भी ये दिखा जा सकते हैं, एनिमल में भी ये दिख सकते हैं। जैसे देखो कुछ फ्लावर्स हम लोग देखते हैं मार्केट में, जिसका डिफरेंट डिफरेंट टाइप ऑफ कलर्स होता है, जिसमें से जो येलोइश टाइप का कलर होता है, ऑरेंज कलर होता है, रेड कलर होता है, वो सारे फ्लावर का, और कुछ फ्रूट्स भी होता है, जैसे देखो पम्पकिन, टमाटोज, कैरोट, कॉर्न, जिसका येलो ऑरेंज और रेडिश टाइप का कलर होता है, वो सारे कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल जो है
ये कैरोटीनॉइड एंड जैंथोफिल, इस दोनों पिगमेंटी है। और एनिमल में भी बहुत सारा एनिमल्स का फीदर अगर आप देखेंगे तो आपको बहुत सारे कलर दिखने को लिए मिलेगा, जैसा कैनरीज, फ्लैमिंगो, उन सब का जो फीडर्स है, इन फीडर्स को डिफरेंट टाइप, येलोइश और ऑरेंज टाइप और रेड टाइप का कलर्स जो मिलता है वो सब इसका ही वजह से। इवन द एग ओक, उसका जो येलोइश टाइप का कलर है वो भी ड्यू टू जैंथोफिल। ओके, दैट इज वन टाइप ऑफ ऑक्सीजनेटेड कैरोटीनॉइड पिगमेंट। सो इसका ही और एक डिविजन है कैरोटीनॉइड के बाद, जैंथोफिल्स, लेट अस स्टडी दैट। अभी हम लोग जैंथोफिल पढ़ेंगे। ओके, जैंथोफिल भी कैरोटीनॉइड टाइप का ही है। तो अभी पहले हम लोग यहां जैंथोफिल लिखते हैं। वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट जैंथोफिल्स, वो भी कैरोटीनॉइड की ही तरह एक एक्सेसरी पिगमेंट्स है। ओके, कैरोटीनॉइड का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या था? C40H56, इधर सिर्फ एक एक्स्ट्रा O2 ऐड होगा, मतलब ये एक ऑक्सीजनेटेड कैरोटीनॉइड है। What is xanthophyll? Xanthophyll is actually one oxygenated carotenoid. इसका जो general structure, इसका जो most famous xanthophyll, वो lutein है, उसका हम structure draw करते हैं इधर, lutein का जो structure, यहां से ही हम derive करेंगे, देखो यहां से ही हम derive करेंगे, ये middle में कोई change नहीं होगा इधर, सिर्फ इस दोनों rings में थोड़ा सा change आएगा, और side chains में दोनों ऑक्सीजन को हम लोगों को जोड़ना है इधर। इधर क्या होगा, देखो ये हट जाएगा, दोनों मिथाइल ग्रुप इधर ही ऐड होगा और यहां एक हाइड्रोक्सिल ग्रुप ऐड होगा। ओके, एंड देयर विल बी वन डबल बॉन्ड, एंड इन दिस रिंग यहां ये हट जाएगा, दोनों मिथाइल ग्रुप इधर ही होगा एंड यहां एक हाइड्रोक्सिल ग्रुप, एंड देयर विल बी वन double bond. This is the general structure of xanthophylls. Among the four major photosynthetic pigments, only chlorophyll A is major pigment. Okay, so chlorophyll A, this is only the major pigment. It is the major pigment. It absorbs light the most. सबसे ज्यादा light कौन absorb करता है? Chlorophyll A. It is the major pigment. Other pigments like as chlorophyll B, carotenoid and xanthophylls, ये जो सारे pigments है ये सब लोग major pigment नहीं है। okay, these are accessory pigments. So accessory का मतलब क्या है, शायद तुम सब लोगों को पता ही है, ये असिस्टेंट टाइप का होता है। जैसे किसी जगह तुम कोई काम करने गया और तुम्हारे साथ तुम मेन कुछ काम करोगे, सपोज यू आर लेक्चरर, ओके, यू आर गोइंग टू गिव लेक्चर समवेयर, तुम्हारा एक असिस्टेंट है जो तुम्हारा प्रोजेक्टर को फिट कर देता है, तुम्हारा जो नोट्स, जो स्टडी मटेरियल्स, जो कुछ भी है वो अपना साथ ले जाते हैं, तुमको हेल्प करते हैं। एक्चुअली ये हेल्प करना ये एक्सेसरी पिगमेंट्स का काम होता है। तो ये दोनों तरीके से हेल्प करते हैं क्लोरोफिल ए को। एक्चुअली द फोटोसिंथेसिस विल बी डन बाय क्लोरोफिल ए एज दैट इज द मेजर पिगमेंट, बट दिस एक्सेसरी पिगमेंट्स आल्सो एब्जॉर्ब्स लाइट। क्लोरोफिल ए एब्जॉर्ब्स लाइट, ये सब भी लाइट एब्जॉर्ब करते हैं। ओके, लेकिन ये सब क्या करते हैं, इट एब्जॉर्ब्स लाइट, लेकिन लाइट एब्जॉर्ब करने के बाद, सपोज ये लाइट एब्जॉर्ब कर लिया, सो एब्जॉर्ब लाइट, लेकिन ये लाइट को खुद इस्तेमाल नहीं करते हैं, इसके बाद इसको ये ट्रांसफर कर देते हैं। किधर ट्रांसफर कर देते हैं, जो इसका इस्तेमाल अच्छा से करेगा वो क्लोरोफिल ए, ये लाइट को एब्जॉर्ब करके क्लोरोफिल ए में ट्रांसफर कर देगा, पहले बात। तो इस तरीके से ये क्या कर रहा है, ये एक्चुअली इट एनेबलिंग अ वाइडर रेंज ऑफ वेवलेंथ्स ऑफ द इनकमिंग लाइट टू बी यूटिलाइज। क्लोरोफिल ए का एक वेवलेंथ पीक है, एब्जॉर्प्शन पीक है, उसके बाहर भी, उसके बाहर क्लोरोफिल ए एब्जॉर्ब नहीं कर सकते हैं, तो उसका बाहर का ये क्लोरोफिल बी, कैरोटीनॉइड्स, जैंथोफिल, ये सब जो एक्सेसरी पिगमेंट्स है वो क्लोरोफिल ए का जो एब्जॉर्प्शन पीक है, एब्जॉर्प्शन रेंज है, उसका बाहर
जाके लाइट को एब्जॉर्ब करके क्लोरोफिल ए के पास ट्रांसफर कर रहा है। इसका मतलब ये लाइट एब्जॉर्प्शन का जो वेवलेंथ है उसका वाइड कर दे रहा है। तो इसका रोल पहले हम लोग लिख सकते हैं इस तरह, इसका रोल नंबर वन हम लिख सकते हैं, इट एनेबल्स अ वाइडर रेंज ऑफ वेवलेंथ्स ऑफ इनकमिंग लाइट, जो लाइट सन से आ रहा है सनलाइट, टू बी यूटिलाइज्ड। अगर ये एक्सेसरी पिगमेंट्स नहीं होते तो क्लोरोफिल ए उन सब वेवलेंथ्स को यूटिलाइज नहीं कर सकते थे, क्योंकि उसका एक एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा है, उसका बाहर वो नहीं जा सकते। तो क्लोरोफिल ए का बाहर ये लोग कम करते हैं और वो सारे वेवलेंथ्स को एब्जॉर्ब करके वो क्लोरोफिल ए के पास ट्रांसफर कर देता है। तो ये इसका नंबर वन फंक्शन है। दोनों देखो एक असिस्टेंट, तो असिस्टेंट के तौर पे क्या करेगा ये क्लोरोफिल ए का जो प्रोटेक्शन, क्लोरोफिल ए का एक डेंजरस स्टेट होता है, एक डेंजरस मैटर फॉर क्लोरोफिल ए होता है फोटोऑक्सीडेशन। फोटोऑक्सीडेशन अगर लाइट बहुत जोर से आया तो फोटोऑक्सीडेशन होने का चांसेस है, वो हम लोग एक डिफरेंट वीडियो में डिस्कस करेंगे क्या फोटोऑक्सीडेशन है। तो वो फोटोऑक्सीडेशन से भी क्लोरोफिल ए को बचाता है ये एक्सेसरी पिगमेंट्स, बिकॉज सपोज देयर इज क्लोरोफिल ए, दिस इज क्लोरोफिल ए, उसका आसपास इसको सराउंड करके ये सब एक्सेसरी पिगमेंट्स रहते हैं, तो इसको प्रोटेक्शन भी देता है। ओके, सो इट ऑल्सो प्रोटेक्ट क्लोरोफिल ए फ्रॉम फोटोऑक्सीडेशन। दीज आर टू बेसिक रोल्स ऑफ एक्सेसरी पिगमेंट्स।